गाड़ियां या ट्रक कौन चलाता है? वे गरीब आदमी जो अनपढ़ होते हैं, जो कोई काम उनको नहीं मिल पाता, तो वे गाड़ी चलाने का काम कर लेते हैं। बहुत भयंकर परिस्थितियों में, चाहे वो बर्फबारी हो रही हो, बारिश हो रही हो, अपना घर बार छोड़ के वे रोजी रोटी की तलाश में उन ट्रकों पर उस पर काम करते हैं। सरकार को चाहिए कि अगर कोई इंटेंशन, कोई एक्सीडेंट करा जा रहा है तो उस पर कार्रवाई करनी चाहिए। वो जांच का हमारा सब्जेक्ट है। लेकिन क्या ये जिस तरह का कानून आया, ट्रक ड्राइवर है, उनकी जो हड़ताल चली हुई है, जो सरकार एक काला कानून लेकर आई है,